तो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द अनदर व्लॉग। भाई 2-3 दिन से बड़ी तबीयत ख़राब थी, आपको जो है वो शक्ल से भी लग रहा होगा और आवाज़ भी मेरी बैठी बैठी सी हुई है। तो बड़ा बुखार था और ज़ुकाम वगैरह था, तो भाई साहब हम जो है वो व्लॉग नहीं बना सके। लेकिन भाई साहब आज जो है वो व्लॉग बनाना बड़ा ज़रूरी था, क्योंकि आज है हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। हाँ जी, 14 अगस्त नहीं है आज है 4 जुलाई और आज के दिन वो मनाते हैं अमेरिका वाले अपना इंडिपेंडेंस डे। तो अभी हम जो है वो आए हैं भाई साहब पटाखे शटाखे लेने, क्योंकि शाम को ज़रा ये इंजॉय का सीन है। और जो हमने जो बकरा किया था ना, बकरा, उसका जो स्टीम रोस्ट है वो भी आज चलेगा भाई शाम को। समझ रहे हो? आज हमने ज़रा अभी आए हैं इधर TNT पर और इधर पटाखे शटाखे लेके मेरा भाई, तो फिर हम जो है वो शाम को तैयार श्यार होके ज़रा जाएंगे वहाँ पे, जो है वो फायर वर्क्स होगा, अपना भी करेंगे और सिटी वाले करेंगे, उस पर भी हम ज़रा एंजॉय करेंगे, मज़ा आएगा। तो भाई साहब ये उन्होंने स्टॉल लगाए हुए हैं कि भाई इधर से आके आप पटाखे शटाखे ले लो अपने। तो अभी हम देखेंगे कि कौन से पटाखे शटाखे हमने लेने हैं। तो हम ज़रा उनसे पूछते हैं कि ज़रा अडल्ट वाले जो है वो पटाखे शटाखे हमें दिखाए। Hello, how are you? So I just want the firework like that will goes up in the air. Do you have that one? No, we can't sell them. Unfortunately. Yeah. Not in California. Nowhere in California Yeah. can sell them. But that's one for the adult one, you know? Yeah, I know. Yeah, you have to go to Reno for that. Yeah. So anything for the adult ones, like if you can recommend something like that? Yeah. So I think a lot of colors too. Yeah. At the end, these two, it's a skull that comes out. At the end, the skull starts like glowing too from the inside. It looks very cool. Everyone. For how much time it would last? It's about a minute and a half. About a minute and a half. Yeah. Okay. Okay. And how much for this one? That one is $44.99. 44.99. तो भाई साहब उसने हमें ये वाला दे दिया पटाखा, वो कहती है कि ये वाला बड़ा फिट है। So I'm just looking for that one TNT. Yeah. TNT barrel? Yeah. Yes, I would say, so this is a pretty good one. It has a lot of noise to it and a lot Okay. of colors to it as well. So I definitely Okay. suggest this one, yeah. Okay. How much for this one? So this one, it's going to be $54.99. Okay. Yeah. I would go for this one. And the other one I am looking for is that atomic salsa. Atomic salsa? Yeah. Can you please tell me about the atomic salsa? It's actually a good one too. It has all fours for high noise and color on it. Okay. There's a couple pictures on what it will look like. Yeah. As it is also has like 500 grams of powder. Okay. So this is definitely a good one for sure. And it is $89.99. Okay. And make this one also? This one Yeah, too? this one Yeah. also. Yeah, two of them. Oh, so a good touch to it is that the eyes and the mouth actually Yeah. light up at the end. Okay. So it has like that little finale to it, yeah. So make these 3 and tell me what's the total bill. Perfect, yeah, no worries. Yeah. All of 3 of these need $205.17. Okay. Okay, great. And then just ask for a signature. Yeah, वो से साइन मांग रहे हैं भाई साहब, तो साइन ये लो भाई, ये कर दिया साइन। Alright, perfect. Thank you. You guys are all set. Yes. Thank you so much, man. Thank you. हम जाने वाले थे, लेकिन हमारा दिल और कर लिया कि और थोड़ी सी आज़ादी मनाई जाए। बड़ा हरामी हो बेटा। हमने वो लिया और एक ये हमने फैमिली पैक ले लिया एंड ओके जी, ये 2 स्वॉर्ड्स भी हमने ले लिए हैं और ज़बरदस्त। And then the sparkles, the morning glories too. या हम इनको पे करेंगे। If I can have you sign at the bottom, please. Okay. Thank you so much. Thank you. Really appreciate that. Thank you. Thank you so much. Bye. ले लिया पटाखे और हमने चला देने अमेरिका की खुशी में कि इंडिपेंडेंस डे पे भाई साहब मनाएंगे, जश्न होगा आज रात को, जश्न होगा। तो जी वेलकम बैक। जय हिंद दोस्तों। हम जो है वो रेडी हो चुके हैं और हम आ गए हैं अपने अंकल की तरफ। आपके भाई ने आज जो है वो ब्लैक शर्ट पहनी है और चेक करें आपके भाई ने ब्राउन पैंट पहन ली है और फुल टाइम रेडी शेडी हो गए, तैयार श्यार हो गया आपका भाई। जलवा है हमारा। और पटाखे शटाखे जो है वो हमने इस गाड़ी में रखे हुए हैं ताकि जब टाइम होगा उस टाइम पे निकालेंगे, जो चीज़ वक्त पे निकले वही काम आती है। तो भाई साहब सीन ये है कि अभी इधर जो टाइम हुआ है वो हुआ 6:30 बजे का और मगरिब तकरीबन होती है रात 9 बजे तक। तो जैसे ही अंधेरा शंधेरा होगा भाई साहब तब ही ज़रा सीन शीन शुरू होगा। यस भाई सारे आ चुके हैं अंकल की तरफ, ये सारी गाड़ियाँ शाड़ियाँ लग चुकी हैं। तो अब हम भी अंदर जा रहे हैं ताकि हम ज़रा खाबे शाबे का सीन कर लें तब तक। तो लेट्स गो। वालेकुम चाचू जी, की हाल है चाचू जी? बढ़िया फर्स्ट क्लास जी। ओ जी, कुकू शुक्कू भी आज बाहर निकला हुआ है। कुकू क्यों बाहर आया हुआ है बेटा? आज तू क्यों बाहर आया हुआ? आज तू बड़ा आज़ाद फिर रहा है कुकू बेटा।
आज तो कुछ ना बोला मेरी दफा। लास्ट टाइम भी तूने मेरी जो है वो करवा दी थी बेइज्जती। आज तूने बोलना, लास्ट टाइम भी नहीं बोला था तो मेरी वीडियो में जो है वो इस तरह आया कि नहीं बोला। आज बोलना। पहली फुर्सत में निकल। जी भाई अली भाई की टर्न है। अच्छा जी 2 2 ओए होए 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 ओए होए होए आ गए। चलो जी हाय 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 हाय। इतना इंतजार ना करवाओ यार खाने जी लटकाओ जरा इनको बाहर, चेक करवाओ जरा कट के। ओए होए होए चेक करो। ओह पकड़ा ही नहीं जा रहा, पकड़ा ही नहीं जा रहा। और ये फाइनल है। ये वो हमारा फाइनल होने वाला है। तो यार इसको जरा शुरू कर दे भाई, शुरू कर दे। तो जी मैंने फूंक मार दिया। मुझे नहीं लगता कि ये जीत पाएंगे। बहुत तेज हो रहा है। चलो मैं जीत गया हूँ। क्या लगता है? मैं जीत गया हूँ। क्या लगता है आपको? मैं जीत तो भाई साहब रात का सीन शुरू हो चुका है। तो आतिशबाजी है वो 9:15 पे होगी, 9:15 PM पर होगी। तो उसका हम वेट कर रहे हैं। तो जी फाइनली जिसका था इंतजार वो शुरू हो गया है धमाल। वाओ वाओ बात है, क्या बात है जनाब, क्या बात है। इनक्रेडिबल फायरवर्क्स यार, जबरदस्त जबरदस्त। और ये मेरा ख्याल जी फाइनल मरहलों में शामिल हो गया है, फाइनल मरहलों में दाखिल हो गया मेरा ख्याल है। हाँ जी एग्जैक्टली। क्या ही बात है जनाब, क्या ही बात है, क्या बात है जनाब, क्या बात है। जबरदस्त जबरदस्त। तो जी अब टाइम हो गया है 20 मिनट्स एंड 39 सेकंड्स एंड इट इज स्टिल कंटिन्यूस। मेरा ख्याल अभी अपने फाइनल मरहलों में है। और यस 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 जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। लुक एट दैट, जबरदस्त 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 यार, जबरदस्त, क्या बात है। ओह होए होए, वाह वाह वाह, क्या बात है। भी रुकने का नाम नहीं ले रहा। दिस इज हाउ दे सेलिब्रेट इंडिपेंडेंस डे। ओहो ओहो ओहो, क्या बात है, क्या बात है, क्या ही बात है। वाह जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। ये है जी एंडिंग, जबरदस्त जबरदस्त। और फाइनली जो है वो कंक्लूड हो चुका है। तो बड़ा मज़ा आया यार, बहुत इन्जॉय किया इसको। और बड़ा अच्छा फायरवर्क था और अराउंड 25 मिनट्स 30 सेकंड्स का ये फायरवर्क था। तो यार वेरी गुड यार, वेरी नाइस। तो अब जो है वो भाई साहब हम आ गए हैं अपनी गाड़ी की तरफ और अब हमने चलाने हैं अपने फायरवर्क्स, क्योंकि अभी हमारी वाली तो जश्न है आपको पता है। तो भाई साहब अभी हमने अपने फायरवर्क्स निकाल लिए, अभी चलाएंगे ज़रा इंजॉय। अभी अपना TNT बकेट चलाने वाले हैं और उसको तो भाई साहब अब हम अपना दूसरा है वो चलाने लगे हैं। दूसरा देखते हैं ये क्या करता है हमारे साथ। ये तो भाई साहब तेरा रंग भी दे रहा है, रंग क्या बात है। खोपड़ी चमक, खोपड़ी अपना तीसरा सालसा चलाने वाले हैं। ये अब हमारा सबसे बड़ा बम एटॉमिक सालसा बम है। आइटम बम है, ये इतनी जल्दी से नहीं चल। ये चल आग लग चुकी है।
हमने अपने जो है वो चलाए हैं और ये हटे हटे 1 2 3 4 एंड 5 में हमने हम भरती हैं इनके अंदर हमने तो इफ़ यू कैन सी तो ये जनाब पूरा हमने जो है वो आज डिफरेंट बॉम्ब्स वगैरह और ये जो सब कुछ चलाया है। तो ये अगर आप देखें सारा ये टोटल इनको हमने चलाया, मज़ीद वो साफ़ कर रहे हैं इसको। तो जी इंडिपेंडेंस का व्लॉग इधर ही एंड करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 100 सब्सक्राइबर होने वाले हैं और हमने उनके लिए कुछ बहुत ज़्यादा स्पेशल प्लान किया है। टिल द टाइम टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ एंड बाय बाय।